हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कृतिकाज़ किचन। मेरा नाम है कृतिका। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ काढ़ा बनाने की रेसिपी। ये काढ़ा पीने से आपका इम्यूनिटी तो बढ़ेगा ही, साथ में अगर आपको सर्दी जुकाम है तो वो भी ठीक हो जाएगा। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। इसको बनाने के लिए मैंने लिया है तुलसी का पत्ता, अदरक, लौंग, काली मिर्च और दालचीनी। सबसे पहले यहाँ पे हम लौंग, अदरक और काली मिर्च को थोड़ा सा कूट लेंगे। फिर पैन में लेंगे 1.5 कप पानी। 1 कप काढ़ा बनाने के लिए 1.5 कप पानी लिया है मैंने। फिर उसमें डाल देंगे दालचीनी, तुलसी पत्ता और क्रश किया हुआ पेपर, जिंजर और क्लोव। फिर डालेंगे थोड़ा सा हल्दी, 1/4 टीस्पून के करीब। फिर अच्छे से इसे बॉईल करना है 8 से 10 मिनट तक, मीडियम लो फ्लेम पे। 8-10 मिनट बाद हम इसे बंद कर देंगे फ्लेम को और इसे छान लेंगे एक कप में। गरम गरम इसे दिन में 2 बार पिए। अगर आपको सर्दी खांसी है तो वो 2-3 दिन में ठीक हो जाएगा। ट्राई करिए, ये रेसिपी आपको ज़रूर हेल्प करेगा ये। और अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।